क्या आप जानते हैं गर्मी के मौसम में कौन सा वायरस एक्टिव होकर हमें बीमार करता है? चलिए बताती हूँ आपको। दरअसल न्यूयॉर्क के रोचेस्टर जनरल हॉस्पिटल रिसर्च इंस्टीट्यूट में गर्मी में एक्टिव होने वाले वायरस पर एक रिसर्च की गई और ये बात सामने आई कि गर्मी में एंटेरो वायरस की वजह से सर्दी जुकाम की परेशानी होती है। हालांकि इस इन्फेक्शन से कोई भी इंसान गंभीर रूप से बीमार नहीं होता, लेकिन एंटेरो वायरस की वजह से सर्दी जुकाम और बुखार आता है। इतना ही नहीं, इस वायरस से नाक, कान और गले में मौजूद टिश्यू इफेक्ट होते हैं और पेट भी गड़बड़ा सकता है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो तुरंत डॉक्टर को दिखाएं।